नमस्कार दोस्तों, बदलते मौसम में सबसे ज्यादा लोग सर्दी और खांसी की समस्या से परेशान रहते हैं। इस मौसम में अगर व्यक्ति के शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर है तो वह बहुत जल्दी मौसमी बीमारियों और संक्रमणों की चपेट में आ सकता है। दरअसल बदलते मौसम के साथ हमारे शरीर की इम्यूनिटी भी प्रभावित होती है, जिससे खांसी जैसी समस्याएं आम हो जाती हैं। इस दौरान वायरल और बैक्टीरियल संक्रमणों का खतरा बढ़ जाता है। खासकर जो लोग काली खांसी की समस्या से प्रभावित रहते हैं, उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। काली खांसी में व्यक्ति को लगातार खांसी होती है, जो सांस लेने में कठिनाई पैदा कर सकती है। काली खांसी की समस्या को कम करने के लिए आप आयुर्वेदिक घरेलू उपायों को आजमा सकते हैं। नंबर 1, अदरक और शहद। डॉक्टर ने बताया कि अगर व्यक्ति को ठंड लगकर खांसी आ रही है और इसके साथ ही नाक से पानी आ रहा है, तो ऐसे में अदरक और शहद का सेवन लाभकारी साबित हो सकता है। इसके साथ ही अगर व्यक्ति को सफेद बलगम आ रहा है तो इसका सेवन फायदा कर सकता है। डॉक्टर ने बताया कि अगर व्यक्ति को पीला बलगम आ रहा है तो अदरक और शहद का मिश्रण लाभकारी साबित नहीं होगा। अदरक में प्राकृतिक एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम की सूजन को कम करने में मदद करते हैं। अदरक और शहद का मिश्रण बलगम को पतला करता है और खांसी को शांत करता है। शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं, जो संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं और गले की जलन को कम करने में सहायक होते हैं, जिससे खांसी से राहत मिल सकती है। इसके लिए अदरक का एक छोटा टुकड़ा कद्दूकस कर लें और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं। इस मिश्रण का सेवन दिन में 2-3 बार करें। नंबर 2, हल्दी और शहद। डॉक्टर ने बताया कि खांसी के साथ टॉन्सिल की समस्या है, तो ऐसे में हल्दी और शहद का सेवन लाभदायक साबित हो सकता है। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है। यह एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होता है। हल्दी इम्यूनिटी को मजबूत करती है और संक्रमण को कम करता है। वहीं शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं, जो संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। 1 चम्मच शहद में 2 चुटकी हल्दी मिलाकर सेवन किया जा सकता है। हल्दी और शहद के सेवन का सेहत पर नुकसान भी नहीं होता है और इसका सेवन हर कोई कर सकता है। इस मिश्रण का दिन में 1 बार सेवन करें, खासकर रात को सोने से पहले। नंबर 3, तुलसी। तुलसी को आयुर्वेद में एक पवित्र और औषधीय पौधा माना जाता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो रेस्पिरेटरी सिस्टम को हेल्दी बनाए रखते हैं। 4-5 तुलसी के पत्तों को धोकर चबाएं या तुलसी का रस निकालकर उसमें 1 चम्मच शहद मिलाएं और दिन में 1-2 बार सेवन करें। इसके अलावा तुलसी के पत्तों को पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं और दिन में 1 बार पिएं। काली खांसी एक गंभीर समस्या हो सकती है, लेकिन अदरक, शहद, हल्दी और तुलसी जैसे आयुर्वेदिक उपचार इसके लक्षणों को कम करने और संक्रमण से लड़ने में प्रभावी हो सकते हैं। इन प्राकृतिक उपचारों का नियमित और सही तरीके से सेवन करने से रेस्पिरेटरी सिस्टम को हेल्दी बनाए रखने में मदद मिलती है। हालांकि काली खांसी के गंभीर मामलों में डॉक्टर से परामर्श लें और उचित इलाज फॉलो करें।